मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अभी मैं आई हूँ समुद्र के किनारे मॉर्निंग में टहलने। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत व्यू है यहाँ का। जब सूर्योदय का किरण समुद्र के पानी पे पड़ रहा है तो वो गोल्डन चमक रहा है। देख सकते हैं आप, नीचे उतरने के लिए जगह जगह सीढ़ियाँ बनी हुई है। यहाँ लाइट के लिए बीच में बनाया गया है पोस्ट। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है यहाँ का। चलिए आते हैं, बीच में बनाया गया है पोस्ट। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है यहाँ का। चलिए आते हैं। यहाँ पंछी समुद्र में जो पत्थर है उस पे बैठ करके मज़े कर रही हैं। अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि काश मेरे घर में ही आसपास हो। मॉर्निंग वॉक पे आती है यहाँ। जब लहरें पत्थर पे टकरा रही हैं तो शोर सुनाई दे रहा है। ऐसे में कल रात में भी आई थी, उस टाइम मुझे डर लग रहा था। ये जो लहरें टकरा रही थी पत्थर पे तो डरावनी आवाज़ निकल रही थी। देख सकते हैं आप, यहाँ बस होटलें ही हैं बीच के किनारे। ढेर सारी होटलें हैं। मॉर्निंग में बहुत ही अच्छा लग रहा है। उस साइड वहाँ ढेर सारी सीट लगी हुई है। यहाँ
सारी। ये है स्नैक साथ के जैसे है ये पता नहीं कौन सी फिश है, मेरे को नहीं पता, नाम नहीं पता। ये जेब्रा फिश लग रहा है मुझे। ये बड़ी मछली कौन सी है, इसका नाम मुझे नहीं पता। ये गोल्डन कलर की फिश है, समझ सकती हो क्या कर सकता है इसमें। हेलो, ये कौन सी फिश है? ये सारी चीजें नाम बहुत ज़्यादा नहीं पता है। ये यहाँ आप देख सकते हैं कोई फिश है जो कि चपटी है और मछली इस पे लगी हुई है। हेलो, मछली की इतनी सारी प्रजाति मैं भी कभी नहीं देखी। समुद्र से इन्होंने पाइप लगा करके अंदर मोटर खींच कर यहाँ समुद्र से पानी इधर गिराई जाती है ताकि समुद्री मछली का पानी हमेशा चेंज होते रहे। लाइन से ढेर सारी दुकानें है यहाँ पे। रेस्टोरेंट जहाँ जिंदा मछलियाँ मिलती है। चेंज होते हैं। लाइन से ढेर सारी दुकानें है यहाँ पे। रेस्टोरेंट जहाँ जिंदा मछलियाँ मिलती है। ऊपर में ओपन है। मन तो कर रहा है हाथ लगा के मछली निकाल ऊपर से पानी भर रहा है, सब एक दूसरे से इंटर कनेक्टेड है। ये ऊपर में ओपन है। मन तो कर रहा है हाथ लगा के मछली निकाल
देखिए ऊपर से पानी भर रहा है, सब एक दूसरे से इंटर कनेक्टेड है। ऊपर वाली चीज़ है, इसके बाद ये पिन है, हाथ वाला पिन निकाल ले। कौन सी मछली है? समुद्री चूहा। ये वो है ऊपर से